अरे बल्लू, ये मुझे ही देख रहा है क्या? क्या हो गया था जी, कैसे छुपा कर आए तुम? अरे चुप रहे, बताइए मत ना, मेरा नाम दयाराम है। अरे हुआ क्या? अरे ये मोटरसाइकिल जब्त करना है। फाइनेंस पर मोटरसाइकिल ले ली थी मैंने। अच्छा, तो तुमने किस्त जमा ना करी उसकी? हाँ, देने का भी ना हुई ना किस्त पिस्त, ऐसे ही चलाऊंगा। और मोटरसाइकिल उठा लाए ये घर से तो? घर से ना उठाने के वो बैठी नागिन 10 लेगी। ओहो, ताई भी स्कैम में शामिल है। अरे वही तो असली बदमाश है। देखे गए क्या ये? ना गए ताऊ जी, रुक जाओ अभी खड़े। भाई साहब, दयाराम जी का घर कहाँ है? अरे ताऊ जी पूछ रहे हैं, क्या कहूँ? कह दे मर गया। भैया दयाराम तो चल बसा। हैं? कब? ब्याह होता ही मर गया था दयाराम तो भैया। अब तो उसका कंकाल ही घूम रहा। तेरी मेरी मैया, चुपचाप निकल लूं। अरे तुम कहाँ चले? अस्थि विसर्जन करने जा रहा। आजा चल ले, तेरा भी कर दूंगा।